आवाज आवे छे? Please announce yourself. हेलो, आवाज आवे छे? हा हा, हूँ चालू करू छू. हाँ, ओम जय जय नमोस्तु नमोस्तु नमो अरंताणम नमो सिद्धाणम नमो आयरियाणम नमो अज्जायाणम नमो लोए सवसाहुणम यस्य स्वयं स्वभावाप्तिर् भावे कृत्स्नं कर्मण तस्मे संज्ञान रूपाय नमोस्तु परमात्मने नमोस्तु परमात्मने. આપણે અહીંયા ઇષ્ટોપદેશ ગ્રંથ ચાલુ કર્યું છે. પૂજ્યપાદ આચાર્ય દેવ દ્વારા રચિત ઇષ્ટોપદેશ નામક આધ્યાત્મિક ગ્રંથ આપણે જોઈ રહ્યા છે અને એની આપણે ચોથા શ્લોક સુધી, ચોથી ગાથા સુધી આપણે એનો અર્થ જોયો હતો. આજે આપણે પાંચમો અને છઠ્ઠો શ્લોક બધા મ્યુટ મ્યુટ પર જતા રે, મ્યુટ કરી લે, કારણ કે બહુ ડિસ્ટર્બન્સ આવે છે. અહિયાં પાંચમો શ્લોક ચાલુ થાય એની પહેલા પ્રશ્ન કરવામાં આવ્યો કે તમે આટલું બધું ઇન્દ્રિય સુખની ચર્ચા કરી ચોથા શ્લોકમાં, કે ઇન્દ્રિય સુખ એ નિરાકુરતા, એ આકુરતા રહિત છે, આકુરતા રહિત વાળું છે, અને સ્વર્ગમાં રહેવું યોગ્ય છે નરક કરતા. ચાલે સ્વર્ગના ઘણા ગીત ગાયા, એ એ ઇન્દ્રિય સુખના ઘણા ગાણા ગાયા ચોથા શ્લોકમાં, કે ઇન્દ્રિય સુખ અને એ ઇન્દ્રિય દુઃખ કરતા એ સુખ સારું કીધું વ્યવહારે. તો અહીંયા એમ કીધું, પછી અહીંયા પ્રશ્ન કર્યો, તો પછી તમે એ ઇન્દ્રિય સુખને સમજાવો કે એ કયા પ્રકારનું સુખ છે, ઇન્દ્રિય સુખ કેવું હોય છે, એનું તમે થોડુંક વર્ણન કરો તો અમને સમજાશે. એટલે પાંચમો શ્લોક, પાંચમા શ્લોકમાં એ ઇન્દ્રિય સુખની, એ સ્વર્ગાદિક સુખની અહીંયા વાત કરવામાં આવી છે. હવે અહીંયા પહેલા હું પાંચમો શ્લોક વાંચું છું. રસિક જમાનાંતકમ દીર્ઘ કાલોપલાલિતમ નાકે નાકોક સામ સૌખ્યમ નાકે નાકોક સામિવ. પાંચમો શ્લોક, અહીંયા સ્વર્ગ સુખની વાત કરી. કયા સુખની વાત કરે છે? હવે પાંચમા શ્લોકમાં સ્વર્ગ સુખની વાત કરે છે કોકિલાંતી. હવે અહીંયા સૌથી પહેલા એનો અન્વયાર્થ, સ્વર્ગ મેં નિવાસ કરને વાલે. હું હિન્દીમાં બોલું છું કારણ કે મને ઘણા બધાનો ફોન આવ્યો કે હિન્દી પણ ઘણા જોઈન થવાના છે, એટલે મેં હિન્દી મેં લૂંગી બરાબર. સ્વર્ગ મેં નિવાસ કરને વાલે જીવો કો સ્વર્ગ મેં વૈસા હિ સુખ હોતા હૈ જૈસા કી સ્વર્ગ મેં રહેને વાલે દેવો કો હુઆ કરતા હૈ. સબ સબ સામને ગ્રંથ રખના તો આપકો ઓર અચ્છે સે સમજ મેં આયેગા. સ્વર્ગ સુખની વાત કરવામાં આવી છે કે ભાઈ અહીંયા પ્રશ્ન કર્યો કે તમે તું આપને ઇતને ઇતના સ્વર્ગ સુખ કી બાત કી ચર્ચા કી ઉસકે ગીત ગાયે તો અબ સ્વર્ગ મેં કૈસા સુખ હોતા હૈ તો આપ હમે બતાઓ. તો ઇસકે લીએ આચાર્ય દેવ ને પાંચમે નંબર કે શ્લોક મેં સ્વર્ગ સુખ કી બાત કી. સ્વર્ગ મેં નિવાસ કરને વાલે જીવો કો સ્વર્ગ મેં વૈસા હી સુખ હોતા હૈ જૈસે કી સ્વર્ગ મેં રહેને વાલે દેવો કો હુઆ કરતા હૈ. હવે યહ સ્વર્ગ મેં નિવાસ કરને વાલે જીવો કો સ્વર્ગ મેં વૈસા હી સુખ હોતા હૈ જૈસે કી સ્વર્ગ મેં રહેને વાલે કો હુઆ કરતા હૈ. લતા દીદી,
बता म्यूट पर, सब म्यूट कर ले, बाजू में एक म्यूट बटन है, म्यूट कर दे। कर ली मुझे। बराबर, यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं पहली लाइन में, कि स्वर्ग में निवास करने वाले जीवों को स्वर्ग में वैसा ही सुख होता है जैसे स्वर्ग में रहने वाले को हुआ करता है। माने यहाँ पे इंद्रिय सुख की बात है, इंद्रिय जन्य सुख सुख की बात है, वहाँ इंद्रिय जन्य सुख है, वहाँ पे अतिंद्रिय सुख नहीं है। माने स्वर्ग में सुख कैसा है कि जैसे वहाँ के स्वर्ग में रहने वाले देवों को हुआ करता है वैसा ही स्वर्ग में सुख है। माने इस वाक्य से क्या समझ में आता है कि इंद्रिय जन्य सुख की बात यहाँ पे की है, यहाँ पे अतिंद्रिय सुख की बात नहीं है। ख्याल है, अतिंद्रिय सुख तो आत्मिक सुख है ना। अतिंद्रिय सुख कौन सा सुख है? आत्मिक सुख है। और ऐसा अतिंद्रिय सुख जो आत्मा से उत्पन्न होता है वैसा वह स्वर्ग आदि में सुख नहीं है। स्वर्ग आदि की सुख की जो बात की वो इंद्रिय जन्य सुख की बात है। अब यहाँ पे कहा कि ऐसे सुख की अर्थात स्वर्ग में रहने वाले देवों का उपमा रहित सुख हुआ करता है। माने ऐसे सुख की उपमा किसी और सुख के साथ नहीं की जा सकती। ऐसी उपमा किसी और सुख के साथ नहीं की जा सकती। कौन से सुख के साथ? कि जो मनुष्य आदि में जो इंद्रिय सुख है, वो भूमि में जो सुख है, तो उस इंद्रिय देवों के इंद्रिय सुख की उपमा किसी और इंद्रिय सुख के साथ नहीं की जा सकती है, ऐसा कहना चाहते हैं। यहाँ पे अतिंद्रिय सुख की बात नहीं की, क्या लग रहा है कि नहीं? यहाँ पे मनुष्य आदि में जो सुख राजाओं को है ना, करोड़पतियों को, क्या लग रहा है, जो अनुकूलता बाहर में जिनको मिली है मनुष्य आदि में, उनके साथ भी स्वर्ग आदि सुख की तुलना उपमा नहीं दी जा सकती, क्योंकि वो एक अलग प्रकार का सुख है। स्वर्ग का सुख जो है ना, एक अलग प्रकार का सुख है। बहुत बताएंगे आगे यहाँ पे कि भाई वहां पे रोग नहीं, वहां पे कोई बीमारी नहीं है, वहां पे लंबी लंबी आयु होती है, यहाँ पे कोई प्रकार का संकट नहीं, कोई तकलीफ नहीं, कोई बार में प्रतिकूलता नहीं। माने इंद्रिय सुख ऐसा है कि उस इंद्रिय सुख की तुलना उपमा किसी और सुख के साथ नहीं की जा सकती है। ख्याल आ रहा है आप लोग को? दिशा बेन, यहाँ पे अतिंद्रिय सुख की बात नहीं की। यहाँ पे सबसे पहले बताया कि हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील के जो परिणाम है ना, वो तो पाप परिणाम है, पाप परिणाम है। और जो दया, दान, पूजा, व्रत आदि के परिणाम है वो शुभ परिणाम है। और शुद्ध उपयोग के परिणाम, माने ये स्वर्ग आदि की प्राप्ति किसके फल में मिलता है? शुभ परिणाम के फल में। और जब शुद्ध उपयोग होता है तो शुद्ध उपयोग के फल में जीव को निर्जरा और मोक्ष की प्राप्ति होती है। किसकी प्राप्ति होती है? निर्जरा और मोक्ष की प्राप्ति होती है। तीन परिणाम को अलग अलग करो आप, अशुभ, शुभ और शुद्ध। अब यहाँ आगे बता रहे हैं, ध्वनि भाभी, हाँ छो ना, हाँ आवाज आवे छे, हाँ आईएम के छे कि बे वस्तु पहला तो की दी कि यहाँ पे सब म्यूट हो जाए, बहुत डिस्टर्बेंस आ रहा है, म्यूट कर दे सब, म्यूट बटन है देखो मोबाइल में बाजू में म्यूट। सबसे पहले कहा कि यहाँ पे इंद्रिय सुख की बात है, यहाँ पे अतिंद्रिय सुख की बात नहीं है। और ऐसे ये इंद्रिय सुख है कि जिसकी उपमा किसी और सुख के साथ नहीं दी जा सकती। फिर यहाँ पे आगे कहेंगे, वह सुख इंद्रियों से पैदा होने वाला आतंक से रहित है और दीर्घ काल तक बना रहने वाला सुख है। आतंक से रहित है, आतंक माने
आतंक का अर्थ होता है कोई भी प्रकार के विघ्न, कोई भी प्रकार के विघ्न दुख, उन सब से ये इंद्रिय सुख कैसा है? आतंक से रहित है, ख्याल आ रहा है ना? कोई भी प्रकार का विघ्न नहीं है इस सुख में। कौन से सुख में? इंद्रिय सुख में। कौन से इंद्रिय सुख में? जो स्वर्ग आदिक में इंद्रिय सुख है उसमें कोई भी प्रकार का विघ्न नहीं है, विघ्न नहीं है, क्या है? क्योंकि कोई वहां पे शत्रु नहीं, क्या है? कोई कोई राजा आके कोई वहां पे बैरी नहीं है ना, कोई विघ्न नहीं डाल सकता। और दूसरा कि वो लंबा काल तक रहने वाला है। कितने काल तक रहने वाला है वो सुख? लंबा काल। जैसे वहां के देवों की आयु, वहां के देवों की आयु सागरों में होती है ना, मिनिमम है 10,000 वर्ष। और विघ्न और लंबे काल तक ये सुख है। क्यों लंबे काल तक कहा? क्योंकि स्वर्गों में देवों की आयु सागरों की होती है। उत्कृष्ट देवों की आयु कितनी बताई? 33 सागर की बताई। कितने सागर की? 33 सागरों की बताई है ना। मैंने कहा ना कि भाई एक सागर में कितने, तो कहते 10 कोड़ा कोड़ी पल्योपम आ जाता है। एक सागर में 10 कोड़ा कोड़ी पल्योपम आता है। कितना पल्योपम? 10 कोड़ा कोड़ी पल्योपम। और एक पल्योपम में असंख्यात अबजो वर्ष आवी जाए। असंख्यात अबज वर्ष एक पल्य में। मैंने आप समझ सकते हो कि एक सागर कितना बड़ा है। एक सागर में पहले तो बताया 10 कोड़ा कोड़ी पल्य, और एक पल्य में असंख्यात अबज वर्ष, क्या लग रहा है? एक पल्य में असंख्यात वर्ष। तो विचार करो कि एक सागर माने कितना लंबा काल है वो। यहाँ की मनुष्य की तीरंदाजों की आयु तो बहुत कम है, समुद्र में बिंदु समान समझो। माने इतने लंबे लंबे काल तक जीव क्या भोगते हैं? वो इंद्रिय सुख भोगते हैं। स्वर हाँ, एक सागर मां 10 कोड़ा कोड़ी पल्य, माने एक पल्य मां सेम बराबर, अने एक पल्य मां असंख्यात वर्ष एक पल्य मां असंख्यात अबज वर्ष एक पल्य मां। फरी बोलू छू, एक सागर मां 10 कोड़ा कोड़ी पल्य, अने एक पल्य मां असंख्यात अबज वर्ष आवी जाय छे, बराबर। એટલો મોટો એ સાગર નો કાળ, અને એવો કેટલા ઉત્કૃષ્ટ, કેટલી સાગર, કેટલા સાગર કીધું? 33 સાગર સુધી એ દેવોના, એ દેવો, એ સ્વર્ગના દેવો વો ઇન્દ્રિય સુખ કો ભોગતે હૈ। યહાં પે ઇન્દ્રિય સુખ કી બાત કી હૈ, ક્યુંકી યહાં પે પ્રશ્ન કિયા ના કે હમે આપ બતાઓ કે વો ઇન્દ્રિય સુખ કૈસા હૈ। યહાં પે અતિન્દ્રિય સુખ કી અભી બાત નહીં કી, પર યહાં પે અભી ઇન્દ્રિય સુખ કી બાત કરે કે જિસ પુણ્ય કે ફલ મે ज्ञानी कहा जन्मते हैं? स्वर्ग में जन्मते हैं। और स्वर्ग में जाकर उनको कितना लंबा काल इंद्रिय सुख मिलता है? 33 सागर उत्कृष्ट में। जो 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 पहले दूसरे स्वर्ग के देव जैसे सौदर में इंद्र है, उनकी उत्कृष्ट, उनकी आयु कितनी है? 2 सागर की। कितनी है? 2 सागर, ख्याल आ रहा है? जो सौदर में इंद्र आदि जो देव है, तो वे सब एक बहुतारी है। उनकी जो पटरानी है, उनकी जो सच्ची इंद्राणी है, वे भी एक बहुतारी, एक भव से मोक्ष जाने वाली है। यहाँ पे जो पुण्य बांधा था ना, सम्यक दर्शन के साथ जो शुभ भाव थे, जो पुण्य बांधा था, उसके फल में वे कहा गए स्वर्ग में गए, और उस स्वर्ग में वे ऐसा इंद्रिय सुख को भोगते हैं। पर इतना अंतर है अज्ञानी और ज्ञानी में कि इंद्रिय सुख होने पर भी वे रंच मात्र भी उसमें सच्चा सुख नहीं मानते हैं, और अज्ञानी उस सुख को ही सुख मानता है, उस इंद्रिय सुख को ही क्या मानता है? सुख मानता है।
जैसे इंद्र आदि होते हैं, इंद्राणी आदि होते हैं, तो उनकी जो दो सागर की स्थिति बताई ना आयु, तो उसके पूरे जीवन में वे असंख्यात तीर्थंकरों के पंच कल्याणक मनाते हैं, उनको शुभ भाव आता है और वे असंख्यात तीर्थंकरों के पंच कल्याणक मनाने जाते हैं, पर उनको पता है ये शुभ भाव है, ये पुण्य का जो फल बाहर में मिला है ना, जो इंद्रिय सुख है, वो वास्तविक सुख नहीं है, वो वास्तविक क्या है, दुख है ना, वास्तविक क्या है, दुख है। पर जो अज्ञानी होता है ना, तो अज्ञानी तो उस इंद्रिय सुख को ही क्या मान के बैठा है, सुख मान के बैठा है। बार में थोड़ा सहयोग बार में ज्यादा हो जाए ना, धन आदि की प्राप्ति हो जाए, बंगला गाड़ी सुंदर स्त्री आदि मिल जाए, तो उसको लगता है ये ही सच्चा सुख है। आगे बताएंगे कि ये सच्चा सुख नहीं है, जो 6 नंबर के श्लोक में है ना, उसको पूरा तर्क और युक्ति से समझाएंगे कि इंद्रिय सुख भी सुख नहीं, इंद्रिय सुख भी दुख ही है। ये कल्पना मात्र है, कल्पना मात्र किया है कि हमने इस संयोग में भोगों में क्या मान के बैठे, सुख मान के बैठे। पर अभी तो 5वें श्लोक में यहाँ पे इंद्रिय सुख की चर्चा की है ना, कि प्रश्न पूछा ना कि भाई कैसा है वो। यहाँ पे जो टीका है, अब टीका की पहली लाइन में कहते हैं, हे बालक, स्वर्ग में निवास करने वाले को न कि स्वर्ग में पैदा होने वाले एक इंद्रिय आदि जीवों को, ऐसा सुख किसको होता है? तो वहां पे एक इंद्रिय जीव भी है ना स्वर्ग में, कैसे है? तो जो देवों का जो विमान है ना, वो पृथ्वी का एक जीव है, एक इंद्रिय जीव है ना, तो वो पृथ्वी का एक जीव है, ख्याल आ रहा है? वहां पे जो पवन वगैरह वगैरह आयु जो पवन वगैरह है ना, वो वायु का एक जीव है, जल है, जल का एक जीव है, तो वहां पे सब पूरे लोक में एक इंद्रिय जीव ठसो ठस भरे हैं, तो वहां पे एक इंद्रिय जीव भी है, पर एक इंद्रिय जीव को ऐसा इंद्रिय सुख नहीं है, ऐसा कहना चाहते हैं। एक इंद्रिय जीव को ऐसा सुख नहीं है, किसको है वहां पे? जो पंचेंद्रिय देव है उनको वैसा सुख है, एक इंद्रिय आदि वाले जो जीव है वो क्षेत्र वही है, पर उस क्षेत्र में रहने के बावजूद भी उनको वैसा सुख नहीं है, एक इंद्रिय आदि को नहीं है। या स्वर्गों में जो देव है उनको भोजन का दुख नहीं है, क्योंकि वहां बताया ना कि जितने वर्ष की आयु उतने, जितने सागर की आयु उतने वर्ष के बाद कंठ में से अमृत झरता है। क्या झरता है? कंठ में से अमृत झरता है। जैसे कोई कोई देव की 5 सागर की आयु हो, तो 5 वर्ष के बाद एक बार उनके कंठ में से अमृत झरता है। किसी की 2 सागर की आयु हो, तो 2 वर्ष के बाद उनके कंठ में से क्या झरता है? अमृत झरता है। श्वासोश्वास भी जितने वर्ष, जितने सागर की आयु उतने पक्ष में श्वासोश्वास होता है। माने वहां पे शरीर संबंधी वहां पे कोई दुख नहीं है, शारीरिक दुख नहीं है स्वर्ग में। कहते ना मानसिक दुख है, पर शारीरिक दुख नहीं है। बाल नहीं होते, देवों को बाल नहीं होते, और देवों को बाल नहीं होने पर भी अपन को लगता है बाल नहीं होंगे तो कैसे लगते होंगे, कुरूप लगते होंगे ना, तो बोलते नहीं, बाल नहीं होने पर भी अति सुंदर लगते हैं। बाल नहीं, शरीर में रोग नहीं, शरीर में कोई भी प्रकार की बीमारी नहीं, कोई संकट नहीं, कोई बैरी नहीं, कोई दुश्मनी नहीं, कोई युद्ध नहीं, कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, कोई प्रकार का वहां पे क्या नहीं है, शारीरिक दुख नहीं है। ऐसा ये स्वर्गों के सुख की बात की। वहां पे बताया है कि आगम में आता है कि चक्रवर्ती से भी, मनुष्य में जो चक्रवर्ती होते हैं ना, उनसे भी अनंत गुना ज्यादा सुख भोग भूमि के जीवों को होता है, इंद्रिय सुख हा? और भोग भूमि से भी अनंत गुना इंद्रिय सुख ज्यादा
स्वर्ग के देवों को होता है। किसको होता है? स्वर्ग के देवों को होता है। इतना बार स्वर्ग में क्या है? इंद्रिय सुख है। यहाँ पे कहा कि उसी स्वर्ग में रहने वाले एक इंद्रिय को ऐसा सुख नहीं है। स्वर्ग में न कि क्रीड़ा आदि के वश से रमणीक पर्वत आदि में ऐसा सुख होता है। माने एक इंद्रिय को जैसे वो स्वर्ग सब क्रीड़ा आदि करके पर्वतों में जो उनको क्रीड़ा आदि करने पर जो सुख मिलता है ना, वैसा सुख एक इंद्रिय को नहीं होता है ना। क्रीड़ा आदि के वश होकर वो पर्वतों में जाते हैं ना, सब जगह पे देव जाते हैं है ना अपनी रुद्धि के द्वारा, तो वैसा सुख किसको नहीं होता है? एक इंद्रिय जीव को नहीं होता है, ऐसा कहते हैं यहाँ पे। फिर कहा कि ऐसा जो चाहने के अनंतर ही अपने विषय को, माने तुरंत ही इच्छा हुई और विषय का अनुभव करने वाली स्पर्शन आदिक इंद्रियों से सर्वांगीण हर्ष के रूप में उत्पन्न हो जाता है। सर्वांगीण माने उनको पूरे अंग में क्या हो जाता है? हरक का भाव आता है ना, सुख का अनुभव होता है, राग का अनुभव होता है। जब वे इंद्रिय सुख की प्राप्ति करते हैं, विषयों का अनुभव करते हैं, पांच इंद्रियों के विषय भोग सामग्री आदि को भोगते हैं, तब उनके पूरे अंग में पूरे शरीर में उनको हर्ग का अनुभव होता है। यहाँ पे बात कर रहे हैं स्वर्गों में इंद्रिय सुख की है ना, यहाँ ये आत्मिक सुख की बात नहीं है। आत्मिक सुख की जाति ही अलग है, उसकी तो जाति अलग है। ये तो इंद्रिय सुख है, आगे बताएंगे कि ये इंद्रिय सुख भी कैसा है, दुख है। कोई सुख नहीं बार में, कहीं कोई स्वर्ग में, कोई स्वर्ग के क्षेत्र में, कोई अनुकूल सामग्री में है ना, कोई पुण्य के उदय में, पैसे में, धन में, बंगले गाड़ी आदि किसी में भी कहीं सुख नहीं है। क्योंकि सुख से लबालब भरा हुआ कोई पदार्थ हो जगत में, कोई वस्तु हो, तो वो एक मेरा त्रिकाली ध्रुव भगवान आत्मा है। समझ में आ रहा है कि नहीं? कितनी बार में आबरू हो, कितनी प्रसिद्धि हो, कितनी भी पद हो है ना, गुरुदेव तो कहता था ना कि धूल से बदल, चक्रवर्ती ना सुख पन धूल से, स्वर्ग ना सुख मापन सुख नथिया है कि नहीं? ये अमृत से सुख का अमृत हाँ कौन है? अपना भगवान आत्मा है। सम्यक दृष्टि ग्रस्त आश्रम में भी हो ना, जैसे चक्रवर्ती है, कहते ना भरत जी घर में ही वैरागी, छह खंड के वैभव के बीच में रहते हुए भी उनको वे तुच्छ लगते हैं, उसमें कहीं पे भी उनको सुख की वासना नहीं आती है, सुख की कल्पना नहीं करते हैं। यहाँ पे ये पांचवें श्लोक में यहाँ पे क्योंकि पहले प्रश्न किया था कि आपने इतनी इंद्रिय सुख की बात की, स्वर्ग के सुख की बात की, तो हमें बताओ कि वो स्वर्ग का सुख कैसा है। बाकी तो बहुत दुखी है, स्वर्ग में आता है ना, अंत में बिलखे छह छह मास, कहे हम कैसे उनको देव, जय माला में आता है ना, भोगो को अमृत फल जाना, विषयों में निशदिन मस्तरा, भोगो को अमृत फल जाना, विषयों में निशदिन मस्त रहा, उनके संग्रह में है प्रभुवर, मैं अस्त व्यस्त अभ्यस्त रहा। अभी आगे बताएंगे कि ये जो सुख है ना, जो आतंग माने आतंग से रहित है, ये जो इंद्रिय सुख स्वर्ग का सुख है वो आतंग से रहित है। आतंक से रहित माने कोई भी प्रकार का विघ्न नहीं है, जैसे कि यहाँ तो विघ्न आ जाता है ना, विघ्न आते है कि नहीं? जैसे कि अपन कोई भोजन कर रहे हो और वहां पे हमें पता चल जाए कि किसी अपने ही घर में किसी का मरण हो गया, तो बोलो वो भोजन करते वक्त क्या आ गया? विघ्न आ गया ना। कोई राजा हो
है ना, और राजा अपने राज्य में हो, राज्य सुख को भोग रहा हो, और पता चल जाए कि दूसरा राजा आक्रमण करने आ रहा है, क्या लग रहा है, तो उसके उसका जो सुख था उसमें क्या आ गया, विघ्न आ गया कि नहीं। यहाँ पे कह रहे ऐसा विघ्न, ऐसा विघ्न वो स्वर्गाधिक सुख में नहीं आता है, मनुष्य आदि में तो आता है। फिर वहां पे कहा ना कि देखो वह सुख राज्य आदि के सुख के समान आतंक सहित नहीं है, आतंक सहित नहीं है, विघ्न सहित नहीं है। कौन सा सुख, कौन सा सुख, इंद्रिय सुख। कहाँ का इंद्रिय सुख, स्वर्गाधिक का इंद्रिय सुख। यहाँ पे कहा वह सुख भोग भूमि में उत्पन्न हुए सुख की तरह थोड़े काल पर्यंत भोगने में आने वाला भी नहीं है। अब काल की अपेक्षा बताई, भोग भूमि का सुख तो पल्ल पल्ल के लिए भोगा जाता है, और स्वर्ग का सुख सागरों के लिए भोगा जाता है, आता है ना पल्योपम। हाँ, जो जो भोग भूमि के जीव है उनकी आयु उत्कृष्ट में उत्कृष्ट आयु बताई है, एक सागर, दो, एक पल्य, दो पल्य और तीन पल्य, उत्कृष्ट में उत्कृष्ट तीन पल्य, तो तीन पल्य तक भोग सकते हैं। पर यहाँ पे तो कहा सागरों की आयु, अभी कहा ना एक सागर में दस कोड़ा कोड़ी पल्य आ जाते हैं, इतना बड़ा तो एक सागर है। भोग भूमि में तो कैसा है कि बात तो तुरंत वो युगल जन्मते हैं तो माता पिता का क्या हो जाता है, माता पिता का मरण हो जाता है, माता पिता वो पुत्र और पुत्री का मुख नहीं देख सकते, पुत्र पुत्री माता पिता का मुख नहीं देख सकते, बराबर के नहीं। वहां कल्प वृक्ष से सारी व्यवस्था है, तो भी कहते हैं कि उस कल्प वृक्ष के सुख से भी ज्यादा सुख कहाँ पे मिलेगा, स्वर्गों में मिलेगा। अभी तो यहाँ पे स्वर्गों की बात की, स्वर्ग की सुख की चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि ये सुख किसके फल में मिलता है, तो कहते हैं कि ये सुख सम्यक दर्शन के साथ जो शुभ भाव हुए ना, उस शुभ भाव में जीव ऐसे स्वर्ग आदि में उत्पन्न होते हैं। और यहाँ पे कोई मिथ्या दृष्टि हो, मिथ्या दृष्टि हो और वो भी स्वर्ग में जाता है, कषाय की मंदता अगर हुई हो उसकी यहाँ, और स्वर्ग में गया, पर स्वर्ग में जाने के बाद वहां पे बताते हैं कि वो मिथ्यात्व सहित गया ना, तो वहां पे कहते हैं कि एक पहला और दूसरे स्वर्ग के देव मरकर सीधा कहाँ जन्मते हैं, एक इंद्रिय में जन्मते हैं, कहाँ जाते हैं, एक इंद्रिय में जाते हैं। मिथ्यात्व सहित स्वर्ग में गया तो पहले दूसरे स्वर्ग के मैक्सिमम देव कहाँ जन्मते हैं, एक इंद्रिय में जन्मते हैं, क्योंकि उन उस पुण्य के उदय में, उस शुभ भाव में, उस पुण्य के उदय में, उस अनुकूल सामग्री में उसने क्या माना, सुख माना, है ना। लग रहा है कि नहीं, आर्त ध्यान होते अंत में, छह महीने पहले पता चल जाता है उनको, आता है ना कि माला मुरझाने लगती है, मंदर माला मुरझाने लगती है, माने आंखों की रोशनी कम हो जाती है, शरीर का तेज कम हो जाता है, और पता चल जाता है कि अब यहाँ से सारे सहयोग को छोड़ के मुझे जाना पड़ेगा। तो उस छह महीने में वो क्या करते हैं, इतना आर्थ ध्यान करते हैं कि उसके फल में वे जाके कहाँ जन्मते हैं, सीधा एक इंद्रिय में जाते हैं, पृथ्वी काय, जल काय, पृथ्वी काय है ना, वनस्पति काय आदि में वे उत्पन्न हो जाते हैं। देखो मिथ्यात्व सहित स्वर्ग में जाना भी बुरा और सम्यक्त्व सहित नरक में जाना भी अच्छा। जो विमान वासी हु थाई सम्यक दर्शन बिन दुख पाए, सम्यक दर्शन के बिना कहीं शांति नहीं मिलेगी। एकाध बहु स्वर्ग का मिल जाएगा, उसके बाद कहा मिथ्यात्व के फल में जीव नियम से निगोद में जाता है, और सम्यक्त्व के फल में जीव नियम से कहा जाता है मोक्ष में जाता है। इसलिए एक बहु गुरुदेव ने 45-45 साल हमें सम्यक्त्व की प्राप्ति कैसे करे उसकी विधि समझाई। पर की रुचि, भोगों की रुचि अपन तोड़े, और किसकी रुचि हो, स्वभाव की रुचि हो।
वहाँ पे स्वर्ग में शारीरिक दुख नहीं, पर स्वर्ग में मानसिक दुख है, मानसिक दुख है। ऊपर के देवों को बहुत वैभव होता है और नीचे के देवों को कम वैभव होता है। तो वह ऊपर के देवों के वैभव को देख कर निरंतर क्या होता है, ईर्ष्या के परिणाम, आकुलता के परिणाम, मानसिक दुख है। वहां इंद्र की आज्ञा में रहना पड़ता है, ऐसा वहां पे मानसिक दुख बहुत है, कहीं सुख नहीं है। चार गति में दुख ही है, एक सुख कहीं हो। कहता ना समय सार में कलश है ना 32 नंबर का, सुख शांत रस से लबालब यह ज्ञान सागर आत्मा, विभ्रम की चादर हटा दो सर, वांग सुंदर आत्मा। हे भव्य जन इस लोक में सब एक साथ नहाइए, बस इसी में रम जाइए और इसी में समा जाइए। यहाँ पे भोग भूमि से उत्पन्न हुआ सुख की ठरत थोड़े काल पर्यंत भोगने में आने वाला भी नहीं है, वह तो उल्टा सागरोपम काल तक आज्ञा में रहने वाले देव देवी देवियों के द्वारा की गई सेवाओं से समय समय बड़ा चढ़ा ही पाया जाता है। वो सुख अधिक वृद्धि होती है इंद्रिय सुख की स्वर्गों में। स्वर्ग में निवास करने वाले प्राणियों को, देवों को सुख स्वर्गवासी देवों के समान ही हुआ करता है ना। माने देवों का सुख देवों जैसे ही होता है, इंद्रिय सुख जैसा ही होता है। वह अतीन्द्रिय सुख नहीं, वह इंद्रिय सुख ही जैसे सारे देव भोगते हैं वैसे वह इंद्रिय सुख होता है। इस प्रकार से कहने या वर्णन करने का प्रयोजन यही है कि यह सुख यह सुख उपमा रहित है, अनन्योपम है, अर्थात उसकी उपमा किसी उसकी दूसरों के साथ दूसरों को नहीं दी जा सकती है। लोक में भी जब किसी चीज की अति हो जाती है तो उसके द्योतन करने के लिए ऐसा ही कथन किया जाता है, जैसे भैया यहाँ पे रावण युद्ध तो राम रावण के युद्ध समान ही था। राम रावण का युद्ध तो राम रावण के युद्ध के समान, माने राम रावण ने जो युद्ध किया ऐसा युद्ध किसी और का नहीं था। ऐसे यहाँ पे स्वर्ग सुख की बात की 5वें श्लोक में कि ऐसा जो इंद्रिय सुख है वो इंद्रिय सुख कहीं और नहीं है। पर एक बात बताई मुख्य रूप से यहाँ पे कि भाई मिथ्यात्व सहित वो इंद्रिय सुख पतन का कारण है, और सम्यक्त सहित जाएंगे स्वर्ग में, सम्यक्त सहित होंगे तो नियम से वो इंद्रिय सुख वहां पे होगा तो भी उस इंद्रिय सुख में उपादेय पना नहीं करेंगे, है ना, उसको अच्छा नहीं मानेंगे और वो गति का भी अभाव करके मनुष्य में आके केवल ज्ञान लेके कहा चले जाएंगे, मोक्ष चले जाएंगे। जैसे सौदर में इंद्र यहाँ आएंगे, मनुष्य में आएंगे और यहाँ आके मुनि दशा अंगीकार करके कहा चले जाएंगे, मोक्ष में चले जाएंगे, बराबर ना। अब यहाँ पे 5वां जो यहाँ पे श्लोक था, ये श्लोक यहाँ पे पूरा हुआ। अब यहाँ फिर शंका की, शिष्य ने शंका की, क्या शंका की कि इस समाधान को सुन शिष्य को पुनः शंका हुई। क्या शंका हुई कि न केवल मोक्ष में किंतु यदि स्वर्ग में भी मनुष्य आदि को से बढ़कर उत्कृष्ट सुख पाया जाता है तो फिर मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो जाए, इस प्रकार की प्रार्थना करने से क्या लाभ है। अगर आप इतना इंद्रिय सुख स्वर्ग में, इतना इंद्रिय सुख है स्वर्ग में, इतना उत्तम सुख है, ख्याल आ रहा है ना, है ना, कोई भी आकुलता नहीं वहां पे, रोग नहीं, बीमारी नहीं, इतना सुख यहाँ पे आपने स्वर्ग में बताया तो फिर कोई मोक्ष प्राप्ति का पुरुषार्थ ही क्यों करेगा। मोक्ष जाने की फिर जरूरत ही क्या रहेगी, प्रश्न ख्याल आया शिष्य का। क्योंकि आपने अभी स्वर्ग के सुख की बहुत बात की कि स्वर्ग में इतना सुख है, कोई प्रकार की वहां पे आदि व्याधि, है ना, उपाधियां नहीं है, कोई रोग नहीं, कोई तकलीफ नहीं, तो फिर सब लोग तो क्या करेंगे, स्वर्ग की प्राप्ति का ही उपाय करेंगे ना। फिर मोक्ष जाने का पुरुषार्थ कौन करेगा, मोक्ष जाने का पुरुषार्थ कोई नहीं करेगा। पर उसको पता नहीं, अब ये श्लोक में बताएंगे, क्या बताएंगे,
अंतर बताएंगे, किसके बीच में अंतर बताएंगे, स्वर्ग सुख, इंद्रिय सुख और आत्मिक सुख के बीच में अंतर बताएंगे। आत्मिक सुख अलग प्रकार का है, उसकी जाति अलग है, और जो इंद्रिय सुख है उसकी जाति अलग है। अब ये छठा नंबर का श्लोक यहां से मैं पढ़ती हूँ। वासना मात्र मवेतत वासना मात्र मेवत सुखम दुखम च देहिनाम तथायु द्वे जयन्येते भोगारोगा इवापदी। सबसे पहले तो यहाँ पे छठे नंबर के जो श्लोक है, अब उसमें क्या कह रहे हैं कि ये जो शरीर संबंधी देह संबंधी देहधारियों को जो सुख दुख है ना, जो देहधारियों को सुख दुख है वो कल्पना मात्र है। कल्पना मात्र माने वासना मात्र, धोखा है, सोच मात्र है, विचार मात्र है, ये खरेखर सुख नहीं है, ये खरेखर दुख ही है। खाली हमने कल्पना में मान रखा है, खाली विचारों में माना है। क्या माना हमने कि ये संयोगों में क्या है, सुख है, ये संयोगों से मुझे सुख है और प्रतिकूल संयोगों से मुझे दुख है, भ्रम है मात्र, क्या है, भ्रम है, भ्रांति है। गुरुदेव का बहुत अद्भुत प्रवचन, हाँ, ये सारी गाथाओं पे बहुत जबरदस्त प्रवचन किए हमने आज तक। संयोगों से अपना क्या माना, सुख दुख माना, कि बार में संयोग अनुकूल तो हम सुखी और बार में संयोग प्रतिकूल तो हम कैसे दुखी। यहाँ पे कहते कल्पना मात्र, विचार मात्र है, धोखा है ना, वासना, हमने अपने अपने विचारों में मान्यता में मान रखा। क्या मान रखा कि ये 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 स्वर्ग आदि में है ना, चक्रवर्ती के भोग में, भोग भूमियों में वहां पे क्या है, सुख है। पर कहते हैं कि कोई स्त्री में, कोई लक्ष्मी में, कोई मकान में, कोई आबरू में, कहीं पे भी क्या नहीं है, सुख नहीं है ना। क्यों के फिर तर्क और युक्ति से समझाएंगे, क्या समझाएंगे, देखो यहाँ पे पहले मैं अर्थ पढ़ती हूँ। देहधारियों को जो सुख और दुख होता है वह केवल कल्पना, वासना कहो, कल्पना कहो, संस्कार कहो है ना, विचार कहो, सोच मात्र कहो, वह बस संस्कार जन्य ही है। देखो जिन्हें लोक में सुख पैदा करने वाला समझा जाता है, ऐसे कमनीय कामिनी आदिक भोग भी आपत्ति के समय रोग की तरह प्राणियों को आकुलता पैदा करने वाले होते हैं। बराबर ना, कमनीय कामिनी माने सुंदर स्त्री, कामिनी आदि लिखा ना, माने आप सब ले लो, स्त्री, लक्ष्मी, मकान, पैसा, बंगला, आबरू, ये सब कुछ कैसा, यहाँ पे कितना जबरदस्त कहा कि ये सारे सारे भोग बाहर में, यहाँ पे कोई संकट आ जाए, कोई आपत्ति आ जाए तो ये सारे भोग उस समय इस प्राणी को, इस जीव को कैसे लगते हैं, रोग समान लगते हैं। अभी तो अच्छे लग रहे थे, अभी तो ये भोग कैसे लग रहे थे, रमणीय लग रहे थे, अच्छे लग रहे थे, पर उसी बीच कुछ आपत्ति आ गई, कुछ टेंशन हो गया, कुछ चिंता हो गई, किसी का फोन आ गया कि भाई दुकान में करोड़ों का लॉस हो गया, आग लग गई, बोलो तुरंत बोलो, अभी जो अच्छे लग रहे थे भोग, अभी वही भोग कैसे लगते हैं, वही भोग दुख रूप लगते हैं कि नहीं, रोग समान लगते हैं कि नहीं, आकुलता पैदा करने वाले होते हैं कि नहीं। या टीवी देख रहे हो पर सिर दर्द होने लगे तो वही टीवी कैसा लगता है, दुख रूप लगता है कि नहीं। बाहर में अच्छे अच्छे भोजन के पदार्थ हो, बोलो रसगुल्ला हो, गुलाब जामुन हो, हाँ,
पर पता चले कि हमारे कुटुंब में हमारी पुत्री का या पुत्र का वियोग हो गया, उसी समय बोलो वो रसगुल्ला और गुलाब जामुन में कितना सुख लगेगा, नहीं लगेगा ना, तुरंत ही वो तो भार रूप लगने लगेगा, आकुलता वाला लगेगा। माने इससे सिद्ध होता है, क्या सिद्ध होता है कि ये बाहर का जो संयोग है तो ना तो वो मेरे सुख के कारण है और ना मेरे दुख के कारण है। माने भोग भोगने के पहले भी आकुलता, सुनना, भोग भोगने, पंडित टोलल मल जी ने मोक्ष मार्ग में कहा है कि ये भोग हर अवस्था में दुख रूप है। भोग भोगने के पहले भी आकुलता, कैसी आकुलता, वो भोग चाहिए चाहने की आकुलता, भोग भोग रहे हो उस समय भी आकुलता, और लावो उसकी आकुलता, और अगर वो भोग ज्यादा भोग लिए, ज्यादा हो गए तो भी आकुलता। मैंने पहले भी आकुलता, भोग भोगने के समय भी आकुलता और उसके बाद भी आकुलता। माने इंद्रिय जन्य सुख है, ये पांच इंद्रिय के विषयों के भोग है, वो सारे आकुलता रूप है। इंद्रिय के भोग मधुर विष सम लावण्यमयी कंचन काया, यह सब कुछ जड़ की, ये सब कुछ जड़ की क्रिया है। ये सारे भोग, ये भोग में कहीं पे भी क्या नहीं, सुख नहीं, और हमने अनादि से क्या माना है, इन भोगों में ही सुख माना है। अगर सुख होता तो हम अभी तक क्या हो जाते, सुखी हो जाते हैं ना। कहते हैं ना, इस जीव के इच्छा रूपी गड्ढा इतना बड़ा है कि इसको तीन लोक के पदार्थ भी मिल जाए ना, तीन लोक के पदार्थ भी मिल जाए तो अणु मात्र समान लगता है, अणु मात्र समान, इतनी तो इसको तृष्णा है। और स्वभाव के आश्रय से तृप्ति मिले बिना रहेगी नहीं। किसी के ज्यादा भोग देखता है तो स्वयं के भोग कम होने पर स्वयं दुखी होता है, आकुलित हो जाता है, और अपने से किसी के कम देखता है और अपने ज्यादा हो तो अपने को कैसा मानता है, सुखी मानता है। माने ये हमारी मानसिक, हमारी मेंटालिटी के अकॉर्डिंग हम सुखी दुखी होते हैं, ना कि भोग से, ख्याल आ रहा है कि नहीं। पर हमने ऐसा माना कि हमारे पास ज्यादा भोग तो हम सुखी और कम भोग तो हम दुखी, है ना। यहाँ पे कहते हैं कि भोग ज्यादा और कम होना सुख दुख का कारण नहीं है। देखो आगे यहाँ पे टीका में कहा का क्या कहते हैं कि ये आपत्ति के समय रोग की तरह प्राणियों को आकुलता पैदा करने वाले होते हैं, यही बात सांसारिक प्राणियों के सुख दुख के संबंध में है। अब देखो इसकी टीका, ये प्रतीत होने वाले जितने इंद्रिय जन्य सुख व दुख है वे सब वासना मात्र है। वासना मात्र माने, मैंने अभी अर्थ बताया, कोई बता सकता है वासना माने क्या? हाँ दिशाबेन, क्या बताया, कल्पना मात्र, खाली सोच, सोच में आया है बस विचार, हमने इस प्रकार का विचार किया है ना, काल्पनिक, काल्पनिक अवस्था है, काल्पनिक दशा है, खरेखर है नहीं, खरेखर है नहीं। क्योंकि अगर ख्याल आ रहा है, अगर होता तो हमें हर अवस्था में वो अच्छे लगते ना, अगर होता तो हमें हर अवस्था में अच्छे लगते। अभी हमने उदाहरण दिए कितने सारे कि भाई भोग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, पर तुरंत ही कुछ बीच में आपत्ति आ गई तो उसी वही भोग हमें कैसे लगते हैं, दुख रूप लगते हैं ना। अगर अगर वो भोग सुख का कारण होता तो हमें हर अवस्था में वो कैसे लगते हैं, अच्छे लगते हैं कि नहीं। इसका मतलब ये है कि वो जो संयोग है वे मेरे सुख दुख के कारण नहीं। अब आगे यहाँ पे कहते हैं कि देखो, देहादिक पदार्थ न जीव के उपकारक है, देहादिक पदार्थ न जीव के उपकारक ही है और न अपकारक है। देखो दो शब्द आए, उपकारक और अपकारक। उपकारक माने लाभदायक और अपकारक माने नुकसानकारक।
दोस्त दो शब्द के अर्थ वापस बताती हूँ। उपकारक माने लाभदायक और अपकारक माने नुकसानकारक, माने ये जो देहादिक जो सहयोग है, ये देहादिक पदार्थ है, ये शरीर, पैसा, मकान है ना, स्त्री, पुत्र, कुटुम, लक्ष्मी है ना, सोना, जवेरियात, ये सब कुछ जो है वो ना मेरे उपकारक है और ना मेरे अपकारक है। उपकारक माने तो कहते ना मेरे लाभ के कारण है और ना मेरे नुकसान के कारक है, ना मुझे उससे कोई लाभ और ना मुझे उससे कोई नुकसान। पर हम मानते हैं ना ऐसा कि बाहर में निरोग शरीर हो तो वो मेरे लिए उपकारक और रोग वाला शरीर हो तो वो मेरे लिए अपकारक है। ये तो मान्यता गलत है ना। अगर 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 रोगी शरीर अगर दुखदायक हो तो सनत कुमार चक्रवर्ती आदि, श्रीपाल आदि सबको सब जीव दुखी होने चाहिए थे कि नहीं। माने शरीर का रोग वो अपकारक नहीं, और शरीर अस्वस्थ हो तो मैं धर्म कर सकूं तो कहते वो उपकारक नहीं। उपवास, गुरुदेव उपवास का अर्थ करते ना, उपवास माने खाली ये भोजन आदि का त्याग करना नहीं, पर उपवास, गुरुदेव उपवास नो अर्थ शू करता, उप एटले समीप, बहुत सरस कोकिलांती, उप एटले समीप मा अने समीप मा वसवू, एनु नाम उपवास, उपवास आहा। और ऐसा भगवान आत्मा तो ये भोजन आदि के परमाणु से, शरीर आदि के परमाणु से, इन सब से, अरे इन दो से तो क्या, एक समय की राग की पर्याय से भी त्रिकाली ध्रुव भगवान आत्मा कैसा है, भिन्न है। अपने को अपनी शक्ति का ख्याल नहीं है, अपनी सामर्थ का पता नहीं, मैं कितना शक्तिवान, मैं कितना कितना अनंत गुणों का पिंड, सामर्थ का पिंड। एक बार ये शक्ति का पता चल जाए तो नियम से उसकी शक्ति की व्यक्ति हुए बिना रहेगी नहीं। राग करने की मेरे में कोई शक्ति नहीं है, शक्ति नहीं, और पर्याय में राग हो तो वो मेरी शोभा नहीं है। दो चीज, राग करने की मेरे में कोई शक्ति नहीं, और पर्याय में अज्ञानता वश जो राग हो रहा है, वो राग करना वो इस जीव की शोभा नहीं है। हमको सबकी कीमत आती है बार में, धन की कीमत है ना, बंगले की, सहयोग की, सबकी कीमत आती है, पर जो कीमती वान पदार्थ है, जो चैतन्यमयी है, जो जानने देखने वाला पदार्थ है, ऐसे हमको आज तक भगवान आत्मा की क्या नहीं आई, कीमत नहीं आई है कि नहीं। सुख भी हमने पर से माना और ज्ञान भी हमने पर से माना। फिर से दो चीज कौन सी पर से मानी हमने, दो चीज कौन सी पर से मानी हमने ध्वनि भाभी, दो चीज हमने पर से मानी, क्या पर से मानी, सुख और ज्ञान। सुख भी हमने पर से माना और ज्ञान भी हमने पर से माना। देखो उपकारक और अपकारक शब्द आया ना, तो खरेखर उपकारक कौन है, तो आत्मा उपकारक है। अब आप लोग लिखना, आत्मा उपकारक है और राग द्वेष के भाव अपकारक है। हम अज्ञानी क्या करते हैं, अनुकूल पदार्थ उपकारक और प्रतिकूल पदार्थ अपकारक। पर खरेखर उपकारक कौन, तो त्रिकाली ध्रुव भगवान आत्मा उपकारक और राग द्वेष के भाव अपकारक। कौन मुझे बताएगा उपकारक का अर्थ क्या किया हमने, उपकारक माने क्या, बहुत बढ़िया, और अपकारक माने क्या, नुकसानकारक, बराबर ना। तो खरेखर मेरे लिए उपकारक कौन है, त्रिकाली ध्रुव भगवान आत्मा, और अपकारक कौन है, रागादी पर्याय, रागादी पर्याय वो अपकारक है। कोई वस्तु मेरा सुख दुख का कारण नहीं है। पदार्थों में सुख दुख, ज्ञानी ने अतिंद्रिय सुख का स्वाद चख लिया तो उसको कोई पदार्थ में कभी सुख और दुख की कल्पना नहीं होती है। पता है ये जड़ है, ये पिदगल है ना, जड़ भावे, जड़ परिणमे, चेतन चेतन भाव,
कोई पल कोई कोई ने पलटे नहीं छोड़ी आप स्वभाव, कोई किसी को बदल सकता नहीं है। मैंने कहीं पे भी हम तो सुख, ये अनंत काल चला गया, अनंत भव चले गया है कि नहीं। हमने इस कल्पना मात्र में कितना काल चल निकल निकाल दिया, अनंत काल निकाल दिया है ना। या तो हम पुण्य पाप में और हम लोग बाहर के सहयोग में क्या कल्पना करके बैठे हैं, सुख और दुख की कल्पना करते हैं, पर ये खरेखर कोई मेरे सुख दुख का कारण नहीं है। बस मिथ्या मान्यता करना वो दुख का कारण है, और जहाँ सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो वो मेरे लिए सुख का कारण है। शरीर आज तक मेरा हुआ नहीं, या शरीर मेरा नहीं हुआ तो मैं संयोग मेरे हो जाए, ये तो बहुत दूर की बात। कोई किसी का नहीं हुआ है, कोई किसी का कुछ कर नहीं सकता। अगर शरीर मेरा हो जाए ना, तो शरीर और आत्मा कभी अलग हो ही नहीं सकते। और शरीर और आत्मा अलग हो जाते हैं, इसका मतलब ये है, ये सिद्ध होता है कि मैं कभी शरीर वाला हुआ नहीं। और दिन रात हम किसके पीछे दौड़ते हैं, ये शरीर के पीछे, संयोग के पीछे, भोगों के पीछे। जिस समय जो भोग मिलने हैं वो ही मिलते हैं। तीन लोक के तीर्थंकर भी मिलकर उस संयोग की हमें प्राप्ति करा सकते नहीं है। सारे बाहर के पदार्थ सारे उदयाधीन है, जिसको जो मिलना है, जिस समय जो उदय में मिलना मिलने वाला हो वो ही संयोग की प्राप्ति होती है। लाव्याता केटलू अने लई जवाना केटलू, अंते तो छाणा ने लाकड़ा रे जरा सरवाड़ा मांड जो। क्या लेके जाएंगे और क्या लेके आए हैं अपन, एक परमाणु भी हमारे साथ आने वाला नहीं है, परमाणु भी नहीं आने वाला। बस खाली हम मिथ्या भ्रांति, मिथ्या ब्रह्म में हम जी रहे हैं कि सारे सहयोग मेरे हैं और मेरे हो जाएंगे। 19 नंबर की समय सार की गाथा में कहा ना, नौकर मकर में हूँ मावड़ी कर्म ने नौकर मचे, ए बुद्धि जा लगी जीवनी अज्ञानी त्या लगी ते रहे। कोई आपने सारू कही दे, दो शब्द अच्छे कह दे, अपने को कोई बोल दे कि आप बहुत सुंदर लगते हो, तो हमको लगता है कि हाँ हमको खुशी होती है, हम सुखी मानते अपने आप को। और दूसरा ही व्यक्ति हमें दो थोड़े समय बाद हमको कह दे कि आप अच्छे नहीं लग रहे हो, तो हम कैसे हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। है माने हम सुख दुख की कल्पना हमारी किसके आधार से है, पर के आधार से। हमने इस देह में एकत्व बुद्धि करके रखी है ना, तो कोई हमें अच्छा बोले तो हम अपने आप को सुखी मानते हैं, और कोई बुरा कहता है तो हम अपने आप को दुखी मानते हैं। हमको ये निर्णय नहीं होता है, ये निर्णय नहीं करते हैं कि ये शरीर वाला मैं हुई नहीं, ये शरीर से ये आत्मा कैसा है, भिन्न है, किसकी सुंदरता, किसका रूप। ये शरीर का रूप वो तो जड़ रूप है, और आत्मा का रूप वो चैतन्य रूप है। ऐसा रूप वाला, ऐसा चैतन्य रूप वाला मैं, और ऐसे चैतन्य रूप वाला का अनुभव मैंने आज तक नहीं किया। ये शरीर की तो राख होने वाली है, पर ये बदलेगी ना, अभी बालक अवस्था थी, फिर युवा अवस्था, फिर बुढ़ापा आएगा, ये बाल बाल निकल जाएंगे, बाल सफेद हो जाएंगे, ये सब दशा तो होने ही वाली है, ये शरीर की राख होने वाली है। और हम इसी शरीर में हमने कितना एकत्व ममत्वपना करके बैठे हैं ना, बोलते हैं ना कि जितना हम ये शरीर में अपना अपन करेंगे, हमको भविष्य में नए नए शरीर ही मिलेंगे। गुरुदेव का एक बोल है, एक में अनेक में अहमपना किया तो अनेक गति की प्राप्ति होगी, और एक में अहमपना किया तो एक पंचम गति की प्राप्ति होगी। दो शब्द समझ में आए, उपकारक और अपकारक। अब यहाँ का अतः परमार्थ से वे पदार्थ उपेक्षणीय है, उपेक्षणीय। देखो उपेक्षणीय माने क्या, तो आप लोग एक अर्थ लिखना, उपेक्षणीय माने जानने में आने लायक, जानवा लायक। उपेक्षणीय माने जानवा लायक,
उपेक्षणीय माने जानवा लायक, ख्याल आ रहा है, अपकारक भी नहीं उपकारक भी नहीं पर वे उपेक्षणीय है। उपेक्षणीय माने मात्र जानवा लायक छे, मात्र मात्र जानने योग्य है, समझ में आ रहा है कि नहीं। उपेक्षा करने वाला लायक भी नहीं, अपेक्षा करने लायक भी नहीं, पर उपेक्षणीय है। उपेक्षणीय माने उपेक्षा करवा लायक माने जानवा लायक है, उपेक्षणीय मतलब जानवा लायक है। सारे मारे ज्ञान के क्या बन रहे, गिने बन रहे। फिर अच्छा शरीर हो कुरूप शरीर हो क्या क्या फर्क पड़ता है बोलो। बार में पैसा हो धन हो निर्धन हो रोग हो निरोगी काया हो, ये सब कुछ ज्ञानी के ज्ञान में गिने बन रहे हैं, बराबर। देखो गुरुदेव ने एक बहुत जबरदस्त खुलासा किया है कि संयोग संयोग से भी दुख नहीं और स्वभाव में भी दुख नहीं, संयोग से दुख नहीं और स्वभाव में दुख नहीं। तो फिर दुख कहाँ है? स्वभाव को भूलने से पर्याय में दुख होता है। फिर से बताती हूँ, संयोग में दुख नहीं, संयोग से दुख नहीं और स्वभाव में दुख नहीं, पर स्वभाव को भूलने से एक समय की पर्याय में क्या होता है? दुख होता है। लग रहा है कि नहीं? कौन बोलेगा ये? हाँ बोलो बोलो। हाँ हाँ, स्वभाव को भूलने से पर्याय में दुख होता है, और जो जो स्वभाव को भूलने से अपर में अपनत्व करने से जो वासना उत्पन्न होती है, जो कुसंस्कार उत्पन्न होते हैं, जो ये कल्पना उत्पन्न होती है ना कि पर में से मुझे सुख और दुख है, उसी का नाम संसार है। उसका नाम क्या है? संसार है। और यही मूढ़ता है, यही विपरीत मान्यता है और यही अनंत संसार का कारण है। किंतु टीका में आगे, तत्व ज्ञान न होने के कारण यह मेरे लिए इष्ट है माने उपकारक होने से, तथा यह मेरे लिए अनिष्ट है अपकारक होने से। देखो तत्वज्ञान नहीं है, तत्वज्ञान नहीं है, तत्वज्ञान नहीं माने आत्मा की दृष्टि नहीं, आत्मा का अनुभव नहीं, आत्मा में अहमपना नहीं। तो फिर वो जीव क्या करता है? कोई पदार्थ को इष्ट मानता है और कोई पदार्थ को अनिष्ट मानता है। ऐसे विभ्रम से उत्पन्न हुए संस्कार जिन्हें वासना भी कहते हैं इस जीव को हुआ करते हैं। ऐसे संस्कार को वासना कहते हैं और ऐसा अनादि काल से जीव को हुआ करता है। अतः ये दुख सुख विभ्रम से उत्पन्न हुए संस्कार मात्र है, स्वाभाविक नहीं है। देखा अभी कहा ना, स्वाभाविक नहीं है, क्योंकि ना स्वभाव में दुख है और ना पर के आधार से दुख होता है। पर से दुख होता है, पर स्वभाव को भूलने से क्या होता है? पर्याय में दुख होता है। तो ये स्वाभाविक नहीं है, संस्कार मात्र है ना, ये संस्कार मात्र विचार मात्र है, ख्याल आ रहा है कि नहीं, कल्पना मात्र है। ये सुख दुख उन्हीं को होते हैं जो देह ही आत्मा माने रहते हैं। किसको होता है ऐसा दुख सुख? किसको होता है? कि जिसने अपने आप को क्या माना, जिसने अपने आप को शरीर वाला माना, उनको ही ये सुख और दुख होते हैं। ज्ञानी सुखी और दुखी नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि उन्होंने अपने आप को देह वाला नहीं माना है, उन्होंने अपने आप को चैतन्य स्वभावी माना है, जानने वाला माना है। इसलिए ज्ञानी के ज्ञान में प्रतिकूल उदय हो या अनुकूल उदय हो, शुभ भाव हो या अशुभ भाव हो, ख्याल आ रहा है कि नहीं, कैसे भी बार में उदय हो, ज्ञानी के ज्ञान में मात्र झलकते हैं, गिने बनते हैं, पर ज्ञानी उसमें सुखी और दुखी नहीं होते हैं। ऐसा यहाँ पे हमने ये टीका इसकी पूरी की। अब इसके बाद एक यहाँ पे दृष्टांत से पूरा समझाया, तर्क से समझाया कि कोई पति पत्नी, समय हो गया है पर इसको मैं शॉर्ट में आपको अपने शब्द में समझाती हूँ कि कोई पति माने ये इंद्रिय सुख ये दुख ही है और ये पर द्रव्य से सुख नहीं है। ये सिद्ध करते हैं कि कोई पति पत्नी साथ में सोते हो, कोई पति पत्नी साथ में सो रहे हो, तो पहले तो वो अच्छा बोलता था पति कि भाई तुम्हारा रूप अच्छा है, तुम्हारा रूप सुंदर है ना, पर उसी दूसरे समय जब वे साथ में सोते हो और पति को कुछ मन में चिंता चलती हो,
कुछ कुछ चिंता हो, कोई संकट हो, है ना, कोई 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 बिजनेस में लॉस हो गया हो, तो उसी समय उस वो स्त्री कैसी लगती है, वो स्त्री उस उनको कैसी लगती है, वो स्त्री उनको दुखरूप लगती है। समझ में आ रहा है? जो स्त्री में उसको सुख लगता था, जो स्त्री में उसको सुख लगता था, पर जब साथ में दूसरी बार सोने पर मन में चिंता हो, विकल्प हो, है ना, कोई दुख हो, तो वही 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 स्त्री उसको कैसी लगती है, दुख रूप लगती है। बराबर ना, उसको कहता है कि तू हट जा यहां से, मुझे अभी बिल्कुल भी कोई मन नहीं लग रहा है। बराबर ना, ऐसे यहाँ पे दृष्टांत से पूरा समझाया कि तू संताप को पैदा करने वाली है, दुख को पैदा करने वाली है, ख्याल आ रहा है, इसलिए तू हट जा, है ना, अभी मुझे कोई प्रकार का यहाँ पे आनंद या हर्ष नहीं हो रहा है। माने स्त्री वो ही थी, पर पूर्व में वो अच्छी लग रही थी, और जब माथे पे बोझा हो, कोई संकट हो, कोई चिंता हो, तो वो ही स्त्री उसको उस पुरुष को कैसी लगती है, संताप पैदा करने वाली लगती है। माने इससे सिद्ध होता है कि कोई संयोग में सुख नहीं है। बराबर ना, और दूसरा उदाहरण यहाँ पे चकला चकली का दिया कि जैसे चकवा और चकवी होते हैं ना, तो वो दिन में धूप हो, दिन में धूप हो पर साथ में बैठे हो, साथ में हो, तो भी वो दोनों एक वो कैसा अपने को अनुभव करते हैं, सुखी अनुभव करते हैं, और रात में बिछड़ जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। तो रात में तो इतनी शीतलता है, चंद्रमा की इतनी ठंडक है, शीतलता है, पर तो भी दोनों अलग अलग है, इसलिए कैसे है, दुखी है। इससे सिद्ध होता है कि अपने सुख दुख अपन कल्पना से करते हैं, कोई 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 क्षेत्र से, कोई संयोग के कारण से सुख और दुख नहीं है। समझ में आ रहा है कि नहीं? माने बाहर में तो खूब गर्मी और ताप है, पर अपने मन के अनुसार, अपने मन के अनुसार बाहर में परिणमन हो रहा है, विकल्प अनुसार हो रहा है, तो उसको अपने आप को सुखी मानता है, और अपने विकल्प अनुसार परिणमन नहीं हो रहा है तो अपने आप को दुखी मानता है। बराबर ना, इसलिए यहाँ पे ये बता रहे हैं कि यहाँ पे कोई भोग में, कोई संयोग में, कोई स्वर्ग आदि क्षेत्र में कहीं पे भी सुख नहीं है। एक और दृष्टांत दिया, क्या दृष्टांत दिया, कि पेट खाली हो, भूख लगी हो, बराबर ना, और बाहर में कितने भी अच्छे पदार्थ हो, रमणीय भोग हो, बराबर ना, पर भूख लगी हो ना, तो वो बाहर के भोग कोई भी अच्छा नहीं लगता है, और भरपेट भोजन खा लिया हो तो वो सारे सारी चीजें कैसी लगती है, अच्छी लगती है। माने यहाँ पे सुख दुख काल्पनिक है, बराबर, विचार मात्र है, उस संयोग के कारण से मैं सुखी और दुखी नहीं हूँ। बराबर, और ये जो इंद्रिय सुख है, जिसमें हमने सुख माना है, वे इंद्रिय सुख भी दुख ही है। खरे खर तो आत्मिक सुख ही सुख है, ऐसा हम आत्मिक सुख की हमें प्राप्ति हो, अतीन्द्रिय सुख की प्राप्ति हो, कि जिसकी तुलना किसी सुख के साथ नहीं की जा सकती, ऐसी अतीन्द्रिय सुख की आत्मा के लक्ष्य से हमें प्राप्ति हो, और अनंत काल ऐसे सुख को हम भोगे, अनंत काल हम सिद्धालय में विराजमान हो जाए, इसी मंगल भावना के साथ स्वाध्याय पूरा करते हैं। निज निधि निज में बता, यह अनंत उपका, इसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है, वंदना शत बार है। बोलो अनंतानंत सिद्ध परमेश्वरी भगवान नो जय हो। बोलो सर्व भावलिंगी मुनिराज नो जय हो। शादवाद मैंने एकांत में नित्य बोधनी जिनवाणी मात नो जय हो। अनंत अनंत उपकारी सदगुरु देव नो जय हो। प्रशम मूर्ति भगवती मात नो जय हो। जिन शासन नो जैन धर्म नो जय हो।